हर हर महादेव दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस दूसरे ब्लॉग में, जहां मैं भीमताल से वापसी काठगोदाम की ओर जा रहा हूं। तो आप इस ब्लॉग में देखेंगे कि भीमताल से काठगोदाम की ओर जाने वाला जो रास्ता है वो कैसा है। तो जिस भी मेरे भाई को यह जानना है कि किस रास्ते से हम भीमताल से काठगोदाम की ओर वापसी जाएं, वो इस ब्लॉग में देख सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों। और अगर मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल एंड शेयर, कमेंट और लाइक। कीप सपोर्टिंग दोस्तों। हर हर महादेव।